A very good morning to all of you. This is Abhilasha Nahata, your social science teacher. So children, today we all are going to continue our chapter number 2 of your geography textbook. The name of your chapter is Land, Soil, Water, Natural Vegetation and Wildlife Resources. So till now we discussed about land, we already discussed about land, we discussed about soil, we discussed about water. So today we will discuss about the natural vegetation and wildlife. So what is natural vegetation? Natural vegetation, the other name of natural vegetation is virgin vegetation. Okay, this is just for your GK. This is also known as virgin vegetation. Okay, virgin means untouched. Okay, jisko touch na kiya gaya. So natural vegetation is basically the plants and forests which is growing without the assistance of human beings. Normally, if we are growing crops, this is a field and farmers are growing crops. Like what farmers are doing, they are assisting plants or crops to grow na. Wo seeds ko sow kar rahe hain, they are irrigating those fields, after that harvest bhi kar rahe hain. To matlab kya ho raha hai wahan pe, farmers or human beings assist kar rahe hain ki plants grow hoye. But natural vegetation jo aapne forest wagaira dekha hai, kabhi socha hai ki koi human being itne sare forest ko kaise wo sow karega na, seeds kaise sow karega. So natural vegetation kya hai, something resources which plants and trees which grows without the assistance of human being is known as natural vegetation. And wildlife, as you all know, the animals living in the forest or animals which is normally found in the particular region is known as wildlife resources. Okay, so now natural vegetation and wildlife. Now I hope this is clear to you. This term is very much clear to you. Natural vegetation. Okay, natural vegetation means vegetation is like plants and forests grown without the assistance of human beings is known as natural vegetation. Okay, and wildlife is like all the like animals and whose life is totally dependent upon the nature and forest etc. are like wildlife. ठीक है, जो forest में रहते हैं, जो हम human beings के साथ जो है comfortably रह नहीं सकते या उनके बीच में involved नहीं हो सकते, वो normally हम उनको wildlife बोलते हैं. तो natural vegetation and wildlife exist only in biosphere. Now first of all, what is biosphere? In your previous class you already go through these terms, lithosphere, hydrosphere, atmosphere. Okay, and if we combine all these things, all these three spheres, okay, or you can say if all these three spheres contact with each other, then it becomes biosphere. Okay, क्या है, जैसे ये पहाड़ वहाड़ बने हुए हैं, ठीक है, यहाँ से नदी बह रही है, यहाँ पे घर वर बने हुए हैं, ठीक है, ट्रीज हैं, सो दिस इज अ बायोस्फीयर. एटमॉस्फेयर तो ऑब्वियसली एवरीवेयर, इट इज प्रेजेंट एवरीवेयर ऑन द अर्थ, राइट. तो ये क्या है आपका, ये क्या है, बायोस्फीयर है. ठीक है, सो द नैरो जोन कॉन्टेक्ट between the lithosphere, hydrosphere. Lithosphere is land, hydrosphere is water, atmosphere is air. Okay, so the narrow zone of contact between the lithosphere, hydrosphere and atmosphere is called biosphere. So you should know about this definition ki kya kya hota hai biosphere. Okay, what is biosphere? In the biosphere, living beings are interrelated and interdependent on each other for survival. So in the biosphere, all the living beings are interrelated and interdependent on each other. How they are interdependent and interrelated to each other? For example, this is a tree, okay, and some animals are there. ठीक है, तो आप बोलोगे मैम, ठीक है, आप गाय बोल दीजिए, ठीक है, गाय है ये, ठीक है, don't go with my drawing is not so good here. Especially ये स्क्रीन में तो बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनती है. तो ये देखिए, ये सपोज ये काउ है, ठीक है, एक काउ बना दिया मैंने. सो दिस काउ इज लाइक ईटिंग, प्लांट्स को ईट कर रही है. तो प्लांट्स पे
ह्यूमन बीइंग्स या फिर एनिमल्स जो है ये काव क्या है, किस पे डिपेंडेंट है? प्लांट्स पे, मतलब कि बायोस्फीयर में जो प्लांट्स हैं उन पे डिपेंडेंट है, ठीक है। वो एयर को क्या करती है, ठीक है, वी ऑल लाइक इनहेल ऑक्सीजन एंड सम काइंड्स ऑफ एयर ऑल्सो, और हम लोग एक्सहेल भी करते हैं, ठीक है, तो इनहेल भी कर रहे हैं एक्सहेल भी कर रहे हैं, तो हम एयर पे भी डिपेंडेंट है। वाटर, वी नीड वाटर फॉर आवर सर्वाइवल, पानी, मतलब 2 घंटे पानी मत पियो, 5 घंटे पानी मत पियो तुम्हें पता चल जाएगा क्या होता है, ठीक है। तो वाटर इज लाइक वेरी मच एसेंशियल फॉर आवर बॉडी ऑल्सो। सो जितने भी लिविंग बींग्स हैं, चाहे वो प्लांट्स हो, एनिमल्स हो, ह्यूमन बींग्स हो, ऑल those living beings are interrelated, somehow they are connected, we all are like dependent, interdependent on plants and animals for our food. Plants gives us food, animals give us food, animals दे रहे हैं, plants दे रहे हैं ना हमें, हमें food, तो हम क्या है, dependent है ना, तो वैसे ही plants भी हम पे या फिर लिविंग बींग्स पे डिपेंडेंट है। हाउ, जो भी आपका फीसेस वगैरह, एनिमल्स जो भी आपके फीसेस वगैरह करते हैं, उनका जो वेस्ट मटेरियल है वो क्या है, वो प्लांट्स के ग्रोथ में हेल्प करती है। तो नाउ दे आर इनडायरेक्टली इंटर रिलेटेड टू लिविंग बींग्स, ये एनिमल्स से इंटर रिलेटेड है ना। सो इन द बायोस्फीयर ऑल लिविंग बींग्स आर इंटर रिलेटेड एंड इंटर डिपेंडेंट ऑन ईच अदर फॉर सर्वाइवल, अपने सर्वाइवल का मतलब जीना, ठीक है, अपने जीने के लिए, अपनी लाइफ के लिए जितने भी लिविंग बींग्स हैं इस अर्थ में, वो सब क्या है, वो एक दूसरे पे डिपेंडेंट है, एक दूसरे से इंटर रिलेटेड है, एंड दिस लाइफ सपोर्टिंग सिस्टम इज नोन एज इकोसिस्टम। और ये जो लाइफ सपोर्टिंग सिस्टम है उसको हम क्या बोलते हैं, इकोसिस्टम बोलते हैं, बिकॉज वी ऑल आर लाइक समहाउ इंटरडिपेंडेंट एंड इंटर रिलेटेड टू ईच अदर, स्पेशली द लिविंग बींग्स, ठीक है। एंड ये जो लाइफ सपोर्टिंग सिस्टम है, हम एक दूसरे को सपोर्ट कर रहे हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, इकोसिस्टम बोलते हैं। ओके, सो प्लांट्स प्रोवाइड अस विद टिम्बर। नाउ प्लांट्स क्या क्या प्रोवाइड कर रहा है, दे आर प्रोवाइडिंग अस टिम्बर। टिम्बर इज लाइक यू कैन से वुड, ठीक है, तो वुड हमें अगर खाना बनाना है, पहले तो एलपीजी गैस वगैरह नहीं थी, तो वुड को ही जला के क्या किया जाता था, खाना बना, ठीक है, आग जलाई जाती थी ना, तो या फिर फर्नीचर बनाना है, वी नीड टिम्बर। शेल्टर, शेल्टर बनानी, शेल्टर टू एनिमल्स, जो प्लांट्स हैं एनिमल्स के लिए शेल्टर भी है। जो नाउ जस्ट लुक एट दिस सिल्क वर्म, दिस इज टोटली डिपेंडेंट अपॉन लाइक दिस ट्री और दिस मलबेरी ट्री, दिस ब्रांच ऑफ ट्री अपने घर के लिए प्रोड्यूस ऑक्सीजन। प्लांट्स हमें ऑक्सीजन प्रोड्यूस करके हमें ऑक्सीजन प्रोवाइड कर रहे हैं, एनिमल्स को ऑक्सीजन प्रोवाइड कर रहे हैं। प्रोटेक्ट सॉइल फॉर ग्रोइंग क्रॉप्स, प्लांट्स, इवन प्लांट्स जो है सॉइल को भी प्रोटेक्ट करती है, इसलिए कि जिससे कि उसमें क्रॉप्स जो है अच्छे से ग्रो हो पाए, वो वेदरिंग के प्रोसेस या प्रोसेस से, किसी भी प्रोसेस से जो है वहां से सॉइल रिमूव ना हो। एक्ट एज शेल्टर बेल्ट, शेल्टर बेल्ट की तरह भी एक्ट करती है। मैंने बताया था ना शेल्टर बेल्ट कि ये एक लैंड है, यहाँ पे हमने बहुत सारे क्या कर दिए, ट्रीज ग्रो कर दिए, तो ये एज अ शेल्टर बेल्ट यूज हो रही है, जिससे कि यहाँ की जो क्रॉप्स है खराब ना हो विंड के वजह से, ठीक है। Give us fruits, obviously fruits देती है, vegetables देती है, medicinal herbs देती है, ठीक है। Help in storage of underground water, even पानी, जो plants हैं underground water को store करने में भी हमारी help कर रही है, प्रकृति जो है nature की help कर रही है, okay? So wildlife हमें क्या दे रही है? Wildlife includes animals, birds, insects and aquatic life forms. Animals you all know, टाइगर, लायन, जिराफ, ज़ेब्रा, एलिफेंट्स, ऑल दीज आर लाइक सम ऑफ द एनिमल्स, सम ऑफ द नेम्स ऑफ द एनिमल्स। बर्ड्स, ठीक है, कुकू हो गया, क्रो हो गया, पिकॉक, ईगल, वल्चर, ऑल दीज आर लाइक सम एग्जाम्पल्स ऑफ बर्ड्स। इंसेक्ट्स, ठीक है, इंसेक्ट्स अलग अलग तरीके के इंसेक्ट्स होते हैं, ठीक है, बटरफ्लाई हो गई, ग्रास हॉपर हो गया, ठीक है, स्पाइडर्स हो गए, सो दीज आर लाइक सम ऑफ द इंसेक्ट्स। एक्वेटिक लाइफ फॉर्म्स, एक्वेटिक लाइफ फॉर्म्स those living beings या those living plants and animals who grows in, who lives in water, पानी के अंदर जो रहते हैं, जैसे fish पानी में रहती है, पानी के बिना उसके life नहीं है। कुछ plants ऐसे होते हैं जो पानी में ही होते हैं, तो aquatic life forms हो गए। तो wildlife में ये सारी चीजें आती हैं। They provide us milk, cow milk provide कर रही है, goat milk provide कर रही है, buffalo milk provide कर रहा है,
मीट, कुछ ऐसे एनिमल्स हैं ठीक है, कुछ ऐसे ह्यूमन बीइंग्स हैं, या फिर कुछ ऐसे एनिमल्स हैं जो टोटली क्या है, मीट ही खाते हैं ठीक है, मीट पे डिपेंडेंट है. तो वाइल्ड लाइफ दे प्रोवाइड अस मीट, हाइड्स एंड वूल ठीक है. हाइड्स एंड वूल मतलब वुलन क्लोथ्स जो हम पहनते हैं ठीक है, ठंड के टाइम पे वो हमें किससे मिल रहे हैं. इवन जो कॉटन क्लोथ भी है वो हमें किससे मिल रहा है, वो हमें हमें प्लांट से मिल रहा है. हेल्प इन पॉलिनेशन ऑफ फ्लावर्स, फ्लावर्स के पॉलिनेशन में, फ्लावर्स की ग्रोथ में ठीक है हेल्प करते हैं. एक्ट्स एज डीकम्पोजर्स इन इकोसिस्टम, एज अ डीकम्पोजर्स भी क्या करते हैं इकोसिस्टम में हेल्प करते हैं, जिससे कि सॉइल फर्टाइल हो जाए. आफ्टर द डेथ ऑफ एनिमल्स क्या होता है, वो डीकम्पोज हो जाते हैं कुछ बहुत टाइम बाद ठीक है, और वो सॉइल फर्टिलिटी में, लैंड के फर्टिलिटी में, रॉक्स वगैरह ये सब प्रोवाइड करवाते हैं. तो इट डायरेक्टली इनडायरेक्टली हेल्पिंग इकोसिस्टम. ओके सो दीज आर लाइक दीज आर द इम्पोर्टेंस ऑफ वाइल्ड लाइफ. ओके नेचुरल वेजिटेशन इज अ रेन्यूएबल रिसोर्सेज, बट इट्स जुडिशियल यूजेस मस्ट, इफ नॉट यूटिलाइज इन प्रॉपर मैनर इट कैन लीड टू लॉस ऑफ लाइफ एंड फर्दर मोर कैलमिटीज. नाउ नेचुरल वेजिटेशन, और नेचुरल वेजिटेशन इज अ रेन्यूएबल रेन्यूएबल रिसोर्स. व्हाट आर रेन्यूएबल रिसोर्स, रेन्यूएबल रिसोर्सेज आर दोज रिसोर्सेज विच कैन रिन्यू, विच कैन रेप्लिनिश ठीक है, जो रिन्यू हो सकते हैं, रेप्लिनिश हो सकते हैं, जिसे हम फिर से यूज कर सकते हैं ठीक है, उनको हम नेचुरल वेजिटेशन बोलते हैं. ओके प्लांट्स, प्लांट्स को हम क्या करते हैं, हम ग्रो कर सकते हैं ना, बट जुडिशियल यूजेस मस्ट, उसको जुडिशियली बहुत वाइजली हमें यूज करना चाहिए. बिकॉज अगर हम वाइजली या प्रॉपर मैनर में यूज नहीं करते हैं, यूटिलाइज नहीं करते हैं, तो इससे काफी लाइफ की लॉसेस होती है, और नेचुरल कैलमिटीज या नेचुरल जैसे फ्लड्स वगैरह आना, सुनामी आना, ड्रॉट आना, फ्लड आना ठीक है, ये अर्थक्वेक आना, ये सारी चीजों से अगर हम अच्छे से प्रॉपर यूटिलाइज नहीं करेंगे तो ये सब चीजें, लाइफ डैमेज, प्रॉपर्टी डैमेज होना, नेचुरल कैलमिटीज आना, लाइफ का लॉस होना, ये सारी चीजें हम फेस करते हैं. वाइल्ड लाइफ एंड नेचुरल वेजिटेशन मेक अ डीपर कनेक्शन, ऑब्वियसली बोथ आर इंटरडिपेंडेंट, इंटर रिलेटेड ठीक है, दोनों ही हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इकोसिस्टम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है. सो प्रिजर्वेशन ऑफ बोथ कैन बी डन साइमल्टेनियसली, दोनों को साथ साथ में हम क्या कर सकते हैं, प्रिजर्व कर सकते हैं. सो नाउ देयर इज अ डू यू नो बॉक्स गिवन इन योर बुक, व्हाट इज दिस. Vultures in the Indian subcontinent were dying of kidney failure shortly after scavenging livestock treated with diclofenac, a painkiller that is similar to aspirin or ibuprofen. Efforts are on to ban the drug for livestock use and breed vultures in captivity. So now, vultures in the Indian subcontinent, vultures ठीक है, एक लाइक बर्ड है ठीक है, हम मतलब थोड़ा वाइल्ड बर्ड बोल सकते हो. जो वल्चर्स हैं वो मर रहे हैं इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, उनकी डेथ हो रही है. किस वजह से हो रही है, किडनी फेलियर. और उनका किडनी फेलियर क्यों हो जाता है ठीक है, आफ्टर स्कावेंजिंग लाइफ स्टॉक ट्रीटेड विद डाइक्लोफेनिक. उनका किडनी फेलियर, हम उसको क्या, उनको क्या प्रोवाइड करवा रहे, डाइक्लोफेनिक करके एक टेबलेट हो रही है ठीक है, उनको वो प्रोवाइड करवाते हैं ठीक है, उनमें से डर्ट निकालने के लिए. या फिर स्कावेंजिंग लाइफ स्टॉक का मतलब क्या होता है, टू क्लीन अवे डर्ट, और उनको क्लीन करने के लिए वी आर यूजिंग डाइक्लोफेनिक. बट ये जो पेन किलर है, जो एस्प्रिन और एब्यूप्रोफेन के जैसा ही है, तो इस वजह से उनकी डेथ हो जाती है. तो बहुत सारे ऐसे एफर्ट्स दिए जा रहे हैं, जिससे कि बैन होना चाहिए ये जो लाइफ स्टॉक को, जो ड्रग वगैरह दिया जा रहा है उसको बैन कर देना चाहिए. एंड वी शुड ब्रीड वल्चर्स इन कैप्टिविटी, मतलब कि वल्चर्स को क्या करना चाहिए, ब्रीड करवाना चाहिए, जिससे कि उनकी पॉपुलेशन इंक्रीज हुए ठीक है. व्हाट दे आर ईटिंग, लाइक बहुत सारे वो एनिमल्स वगैरह को तो खाते हैं ना वल्चर्स, तो समहाउ क्या होता है कि अब उनके अंदर भी केमिकल्स वगैरह कहीं ना कहीं चला जाता है डाइक्लोफेनिक से, फिर उनको रिमूव करने की कोशिश करते हैं तो उनके किडनी फेलियर की वजह से वो मर जाते हैं ठीक है. तो दिस इज जस्ट फॉर योर एक्स्ट्रा नॉलेज, डू यू नो अबाउट द. सो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ नेचुरल वेजिटेशन, अब नेचुरल वेजिटेशन को डिस्ट्रीब्यूट कैसे किया हुआ है. सो द ग्रोथ ऑफ वेजिटेशन डिपेंड्स ऑन टेम्परेचर एंड मॉइस्चर, ऑब्वियसली इन ग्रोथ एंड प्लांट्स, डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्लांट्स ग्रोन इन डिफरेंट टाइप्स ऑफ एटमोसफेयर.
सो जो ये वेजिटेशन है, वेजिटेशन इज लाइक अ फॉरेस्ट, ठीक है, वेजिटेशन पूरा फॉरेस्ट ही मानते हैं. तो ग्रोथ ऑफ वेजिटेशन डिपेंड्स ऑन टेम्परेचर एंड मॉइस्चर. टेम्परेचर बहुत इम्पॉर्टेंट है. अब हम यहाँ पे, अब मैं बोलूंगी मुझे राजस्थान में क्या है, ट्री की प्लांटेशन करनी है, बट यहाँ का टेम्परेचर सूटेबल नहीं है ट्री के लिए, यहाँ पे प्रॉपर इरिगेशन फैसिलिटीज नहीं है, जो हमें सॉइल चाहिए वो यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, तो कैसे ग्रो कर सकती हूँ, नहीं कर सकती हूँ ना. सो द ग्रोथ ऑफ वेजिटेशन टोटली डिपेंड्स ऑन टेम्परेचर एंड मॉइस्चर. Forests, grasslands, scrubs, and tundra are the major types of vegetation. So these are like some of the major types of vegetation which we will learn about. We will learn more about these types of like vegetation in our further classes. ठीक है, बहुत डीपली पढ़ोगे तो जितने भी फॉरेस्ट हो गए, अलग अलग तरीके के ग्रासलैंड्स जहाँ पे कैटल्स वगैरह को ग्रेस करवाया जाता है, स्क्रब्स मतलब झाड़ियाँ होती है, टुंद्रा वेजिटेशन मतलब जो हिली एरियाज में जो ऐसे वाले पेड़ होते हैं ना, पाइन्स वाले या ऐसे वाले जो पेड़ होते हैं, ठीक है, उनको हम वहां पे नॉर्मली टुंद्रा मतलब हिली एरिया में जो प्लांट्स ग्रो करते हैं उनको हम टुंद्रा वेजिटेशन बोलते हैं. ये कुछ वेजिटेशन है हमारे वर्ल्ड में, ठीक है. फॉरेस्ट आर एसोसिएटेड विद एरियाज हैविंग अबंडेंट वाटर सप्लाई. ऑब्वियसली ग्राउंड वाटर लेवल काफी अच्छा होता है. फॉरेस्ट जितना, फॉरेस्ट क्या है, डेंस होते हैं एंड एरिया जहाँ पे रेनफॉल भी ज्यादा आती है, ऐसे एरिया आप जहाँ देखते हो ना फॉरेस्ट ज्यादा है वहाँ पे रेनफॉल भी बहुत होती है. सो दीज एरियाज हैवी रेनफॉल एंड ह्यूज ट्रीज, ट्रीज भी बहुत बड़े बड़े होते हैं. ग्रासलैंड्स आर एरियाज हैविंग शॉर्ट स्टंटेड ट्रीज एंड ग्रासेस ग्रोज इन द रीजंस ऑफ मॉडरेट रेनफॉल. जो हम अपने स्कूल के आसपास देखते हैं ग्रासलैंड्स, थोड़ी छोटी बड़ी ऐसे ना छोटे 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 ट्रीज होते हैं, बहुत ज्यादा लंबे ट्रीज, ह्यूज ट्रीज भी नहीं होते हैं, ग्रासेस हुई भी होती है ग्रो, ठीक है, और रेनफॉल बहुत ही मॉडरेट या ना के बराबर रेनफॉल रहती है. एज द अमाउंट ऑफ मॉइस्चर डिक्रीजेस द साइज ऑफ ट्रीज एंड देयर डेंसिटी रिड्यूसेस. रेनफॉल नहीं है या मॉइस्चर डिक्रीज होता है उससे क्या होता है, उनकी डेंसिटी, डेंसिटी इज लाइक थिकनेस, मोटापन, उनकी डेंसिटी क्या होती है, रिड्यूस हो जाती है, ठीक है. सो थॉर्नी स्क्रब्स, थॉर्नी स्क्रब्स क्या होते हैं, जस्ट लुक एट दिस, दीज आर थॉर्नी स्क्रब्स, झाड़ियाँ जो हम देखते हैं अपने आसपास देखते हैं, हम अपने हमारे आसपास हमारे स्कूल के पास हमें ऐसा ही स्ट्रक्चर देखने को मिलता है ना, तो ये जो प्लांट्स है, ये जो वेजिटेशन है, ये थॉर्नी स्क्रब्स हैं. थॉर्नी मीन्स कांटेदार, कांटेदार झाड़ियाँ. सो थॉर्नी श्रब्स एंड स्क्रब्स ग्रो इन ड्राई एरियाज ऑफ लो रेनफॉल. The plants of this region have deep-rooted and leaves with thorny and waxy surfaces that helps reduce loss of moisture through transpiration. Now, जो plants होते हैं इन regions के वो क्या होते हैं, बहुत deep-rooted होते हैं. Deep-rooted होने के वजह से, और जो आपने cactus वगैरह देखा होगा उसकी जो leaves होती है काफी मोटी होती है और उसमें thorns होते हैं, कांटे होते हैं. तो कांटे क्या करते हैं, थॉर्न्स क्या करते हैं, थॉर्न्स दे आर लाइक दे स्टोर वाटर, ठीक है, मॉइस्चर को स्टोर करके रखते हैं, वाटर को स्टोर करके रहते हैं, इसलिए जब भी बारिश आती है तो वो अपने अंदर पानी को स्टोर कर लेते हैं. ओके, तो इससे क्या होता है, पानी स्टोरेज हो जाता है, पानी स्टोर हो जाता है, तो फिर लो रेनफॉल एरिया में भी ऐसे जो ट्रीज हैं, श्रब्स हैं, ठीक है, वो ग्रो कर पाते हैं. टुंड्रा वेजिटेशन क्या है, of tundra vegetation of cold polar regions comprises of mosses and lichens. This is, these are like mosses and lichens, aise wale jo plants vagera ye jo dekh rahe ho na inko lichens, mosses, lichens bolte hain, ye lichens hain, theek hai. Tundra vegetation cold polar regions mein, cold polar regions matlab aap sabne padha hai, ye hamara earth hai, theek hai, apne prior classes mein, don't go on my drawing, theek hai, thodi bilkul bhi achhi nahi hai वैसे. ये देखो, ये हमारा अर्थ है, ये पोलर रीजन है, जो पोल्स के पास है, ये वाले रीजन है, यहाँ पे साउथ पोल में अंटार्कटिका वगैरह का एरिया, नॉर्थ पोल में ये आपका आर्टिक सर्कल वाला जो एरिया है, यहाँ पे आपका आयरलैंड, ठीक है, आइसलैंड वगैरह का जो एरिया है, यहाँ के जो रीजन होते हैं काफी ठंडे रहते हैं, ठीक है, बर्फ बर्फ बहुत पड़ती है, और यहाँ पे जो वेजिटेशन है, जो प्लांट्स वगैरह ग्रो करते हैं वो कैसे होते हैं, मॉसेस और लिचेंस ये वाले होते हैं. Now, evergreen and deciduous forests. So these are the types of forests depend upon when they shed their leaves. ठीक है,
एवरग्रीन और डेसीडियस फॉरेस्ट. डेसीडियस का मतलब क्या होता है, प्लांट्स हु शेड देयर लीव्स. ठीक है, पत्तों का झड़ना इज डेसीडियस. एवरग्रीन मतलब हमेशा ग्रीन रहते हैं, एवरग्रीन. ठीक है, हमेशा ग्रीन रहते हैं, उनको हम एवरग्रीन बोलते हैं. तो ये अपने लीव्स, आपने देखा होगा कि ऑटम के टाइम पे क्या हो रहा है, लीव्स जो है पत्तियां झड़ती है. ठीक है, और स्प्रिंग के टाइम पे क्या होता है, पत्तियां उगती है. ठीक है, तो इस टाइम पे क्या होता है, ये शेड, ये इस टाइप की जो वेजिटेशन है, किस पे डिपेंड करती है कि वो अपने लीव्स कब शेड करते हैं कि नहीं करते हैं, उसके अकॉर्डिंग हम देखते हैं कि ये एवरग्रीन फॉरेस्ट है या डेसीडस फॉरेस्ट है. सो ट्रीज ऑफ एवरग्रीन फॉरेस्ट डू नॉट शेड देयर लीव्स साइमल्टेनियसली इन एनी सीजन ऑफ द ईयर. जो ट्रीज है एवरग्रीन फॉरेस्ट के, जो ट्रीज है वो कभी भी अपने जो है लीव्स को शेड नहीं करती है, पत्तियां नहीं झाड़ती है अपनी. ठीक है, किसी भी सीजन में पत्तियां नहीं झड़ती है, हमेशा एवरग्रीन रहती है. जस्ट लुक एट दिस पिक्चर, दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ एवरग्रीन फॉरेस्ट. ठीक है, एक छोटा सा एग्जाम्पल है. Deciduous forest, they shed their leaves in a particular season to conserve loss of moisture through transpiration. ठीक है, transpiration process आपने science में पढ़ा होगा. So ये जो deciduous forest है वो क्या करती है, वो अपने time to time, एक season में, एक particular season में अपने leaves को, they shed their leaves. Why they shed their leaves? Because they lost moisture. ठीक है, transpiration का जो process है वो प्रॉपर नहीं हो सकता. नाउ व्हाट इज ट्रांसपिरेशन, पता है क्या, द प्रोसेस ऑफ वाटर प्रेसिंग आउट फ्रॉम द सर्फेस ऑफ अ प्लांट और अ ट्री. ठीक है, जब एक ऐसा प्रोसेस होता है जिससे जो ग्राउंड वाटर है या वाटर है वो प्लांट्स के थ्रू तक पहुंचता है, उसको हम ट्रांसपिरेशन बोलते हैं. तो लीव्स में वो मॉइस्चर जो है वो पहुंच नहीं पाता है. ठीक है, ग्राउंड से या कहीं से भी वो लीव्स में वाटर जो है पहुंच नहीं पाती. इस वजह से जो डेसीडस फॉरेस्ट के जो लीव्स हैं, ठीक है, वो क्या कर देते हैं, फॉरेस्ट के प्लांट्स को शेड कर देते हैं अपने लीव्स. ठीक है, सो इन इंडिया दीज आर द एग्जांपल्स ऑफ डेसीडस फॉरेस्ट. जस्ट लुक एट दीज लीव्स. ठीक है, ये झड़ी हुई लीव्स देखते हो ना, एक जंगल है डेसीडस फॉरेस्ट का, तो वहां पे ये लीव्स हैं जो शेड कर चुके एक सीजन में. So now in India, mostly evergreen and deciduous forests are found, which are rich source of timber and forest produce. Timber, forest produce, सबसे ज़्यादा evergreen और deciduous forest में हमें मिलते हैं. In Himalayan region of India, mixed forests are found according to their altitude. Himalayan region में हमें deciduous forests भी देखने को मिलते हैं, हमें evergreen forests भी देखने को मिलते हैं, and they are totally dependent upon their altitude. What is the meaning of altitude? Altitude means height. कितने हाइट पे है, ज्यादा हाइट पे है या कम हाइट पे है. ठीक है, उनका ऑल्टीट्यूड क्या है उस पर डिपेंड करता है उनका, कि वहां पे कौन सा डेसीडस फॉरेस्ट है कि एवरग्रीन फॉरेस्ट है. टाइगा, एवरग्रीन फॉरेस्ट एंड डेसीडस स्पीसीज आर फाउंड. टाइगा, टाइगा इज द नेम ऑफ द प्लेस, वहां पे हमें एवरग्रीन फॉरेस्ट और डेसीडियस फॉरेस्ट दोनों के ही स्पीसीज जो है हमें देखने को मिलते हैं. ठीक है, सो फॉरेस्ट आर आवर, इम्पोर्टेंस ऑफ फॉरेस्ट, फॉरेस्ट आर आवर वेल्थ. प्लांट्स शेल्टर टू द एनिमल्स एंड टुगेदर दे मेंटेन द इकोसिस्टम. चेंजेस ऑफ क्लाइमेट एंड ह्यूमन इंटरफेरेंस कैन कॉज द लॉस ऑफ नेचुरल हैबिटेट्स फॉर द प्लांट्स एंड एनिमल्स. फॉरेस्ट आर आवर हेल्थ बिकॉज वी आर टोटली इंटर रिलेटेड एंड टोटली इंटर डिपेंडेंट अपॉन फॉरेस्ट. ठीक है, टोटली मतलब like directly indirectly we are dependent upon forest for our survival, right? So plants हमें घर दे रहे हैं, animals हमें food दे रहे हैं, और दोनों मिला के हमें क्या है, एक survival provide करवा रहे हैं, even plants को भी, animals को भी, and even human beings को. So but due to the changes in climate, due to the changes of climate and especially जो human interference है, ठीक है, इससे काफी जो नेचुरल हैबिटेट्स हैं, नेचुरल स्पीसीज हैं प्लांट्स और एनिमल्स की, वो काफी लूज हुई है. पोचिंग इज वन ऑफ द मेजर कंसर्न्स व्हिच रिजल्ट्स इन अ शार्प डिक्लाइन इन द नंबर ऑफ पर्टिकुलर स्पीसीज. नाउ व्हाट इज पोचिंग? पोचिंग मींस इलीगल ट्रैफिकिंग एंड किलिंग ऑफ वाइल्ड लाइफ. ठीक है, जब इलीगली आप वाइल्ड लाइफ को क्या करते हो, मार देते हो, ठीक है, फॉर योर ओन बेनिफिट, या फिर इलीगली आप क्या है, किसी वाइल्ड लाइफ को ट्रैक कर लेते हो, एक ह्यूमन ट्रैफिकिंग हो जाती है ना, उसको आप किडनैप कर लेते हो, ठीक है, और अपने अंदर ले लेते हो.
तो कोचिंग एक बहुत बड़ा कंसर्न है जिससे कि जो कुछ पर्टिकुलर स्पीसीज है उनमें डिक्लाइन आई है। ठीक है, अब पहले के जो राजा महाराजा थे वो उनका शौक होता था ऐसे हंटिंग करना, उन्होंने अपने शौक के लिए क्या कर दिया, किसी भी एनिमल को मार दिया उनके स्किन के लिए, उनके लाइक यू कैन से की गोश्त के लिए या फिर जो भी है, वट एवर मीट वगैरह खाते होंगे या कुछ भी है, तो अपने पर्पस के लिए या अपना ईगो शो करने के लिए व्हाट दे वर डूइंग, दे वर लाइक हंटिंग एनिमल्स। तो इससे एनिमल्स की जो वाइल्ड लाइफ हमारी है, लायन की है, टाइगर की है, चीता की है, इवन चीता पहले पाया जाता था, अब चीता तो राजस्थान में पाया भी नहीं जाता। ठीक है, एक्सटिंक्ट टाइप यही समझ लीजिए कि एक्सटिंक्ट ही हो चुका है राजस्थान से। तो पोचिंग एक बहुत बड़ा कंसर्न है जिससे कि हमारे बहुत सी पर्टिकुलर स्पीसीज जो है डिक्लाइन हो रही है। The animals are poached for collection and illegal trade of hide, skins, nails, teeth, horns and feathers. ठीक है, किस लिए पोच किया जा रहा है उनको, या फिर मारा जा रहा है, या फिर उनको ट्रेड क्यों किया जा रहा है, क्योंकि उसके उनके हाइड्स के लिए, ठीक है, उनके हो सकता है उनके स्केलेटन्स के लिए, उनके स्किन्स के लिए, उनके जो नेल्स है उसके लिए, उनके टीथ, जैसे आप हाथी का जो दांत है, ठीक है, अगर वो देखते हो उसका भी ट्रेड होता है। ठीक है, ट्रंक, उनके हॉर्न्स के लिए, हॉर्न्स मतलब कि आप यही समझ लीजिए कि उनके जो वो होते हैं, ये जैसे राइनासोरस में ऐसे जो सींग बने हुए होते हैं ना, उसको हम बोलते हैं। ठीक है, राइनासोरस या किसी भी एनिमल में जो उनके ये हॉर्न्स हैं उनके लिए या उनके फेदर्स के लिए क्या करते हैं, बहुत सारे लोग उन्हें इलीगली ट्रेड करते हैं। So we have to protect our natural vegetation. It is very important for us to protect our natural vegetation. So there are some methods or measures to protect our natural vegetation. What are these? National parks, wildlife sanctuaries and biosphere reserves are made. National parks को बनाया गया है, wildlife sanctuaries बनाई गई है, biosphere reserves को बनाया गया है. Due to indiscriminate killing, several birds and animals have either become extinct or all are on the verge of extinction. बहुत सी ऐसे हम क्या कर रहे हैं, इतना इंडिस्क्रिमिनेटली उनको मार रहे हैं। ठीक है, उसके वजह से कितने सारे एनिमल्स को हम मार रहे हैं, तो इससे क्या हो रहा है, बहुत सारे बर्ड्स, बहुत सारी एनिमल्स क्या हो रहे हैं, एक्सटिंक्ट। एक्सटिंक्ट मतलब जो लुप्त हो चुके हैं, जो खत्म हो चुके हैं, अब हमारे अर्थ में रहे ही नहीं है। तो या ऐसे एनिमल्स जो खत्म होने वाले, दे आर ऑन द वर्ज ऑफ एक्सटिंक्शन। Awareness programs like social forestry and वन महोत्सव should be encouraged at the regional and the community. अब वन महोत्सव होना चाहिए, environmental programs या awareness programs होने चाहिए जो गाँव के आसपास, even schools में भी क्या है, कुछ ऐसे festivals होने चाहिए जिससे कि हम encourage करें, उनकी importance बता सकें। I will let you know कि what are these national parks, wildlife sanctuaries, biosphere reserves in my next slide, क्या है ये, I will let you know, don't worry. It is the ethical duty of every citizen to conserve plants and animals. हमारी ethical duty बनती है, हमारी moral duty बनती है कि हम plants को, animals को conserve करके रखें। ठीक है, हमारी moral duty है, because we are dependent upon like plants and animals for our survival. I have sent you the attendance link on the chat box. Go through it and tap on the link and you may mark your attendance there, okay? So now back to the topic. Under Article 48A of the Indian Constitution, Forest Conserve has made a directive principle. ठीक है, directive principle हमारे जो constituent assembly के members थे, they like give us guidelines कि आप 48 Article 48A के according क्या है, हमें क्या करना चाहिए, forest को conserve करके रखना चाहिए। Inclusion of forest and environment in constitution make the government of India liable to take the steps. और जब हमने ये directive principle ने government of India जो constitution में अगर ये 48 article 48A के अंदर conservation, forest conservation डालने की वजह से क्या हुआ कि जो government of India है वो liable हो चुकी है, उनको क्या करना पड़ता है, कुछ ना कुछ steps या initiatives लेने पड़ते हैं जिससे कि वो forest को protect कर सके। Okay?
सो नाउ नेशनल पार्क्स क्या होते हैं? अ नेचुरल एरिया डेजिग्नेटेड टू प्रोटेक्ट द इकोलॉजिकल इंटीग्रिटी ऑफ वन और मोर इकोसिस्टम्स फॉर द प्रेजेंट एंड फ्यूचर जनरेशन. क्या होता है? एक ऐसा एरिया जो हमारी इकोलॉजिकल इंटीग्रिटी को या फिर बहुत सारे ऐसे इकोसिस्टम्स हैं, ठीक है, उनको प्रिजर्व करने के लिए जब फ्यूचर अपने प्रेजेंट जनरेशन और फ्यूचर जनरेशन को के लिए उन जो इकोलॉजिकल इंटीग्रिटी है, जो नेचुरल एरिया है हमारा, जो नेचुरल वेजिटेशन है, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए जो नेशनल पार्क्स बनाए जाते हैं, जो पार्क्स बनाए जाते हैं, ठीक है, उनको हम नेशनल पार्क बोलते हैं. जैसे कुछ फॉरेस्ट है, ठीक है, जो अनटच्ड है, जो आर्टिफिशियली नहीं बने हैं, वो नेचुरली बने, तो उनको क्या कर दिया? एज अ नेशनल पार्क बोल दिया और बोल दिया कि यहाँ की जमीन आप यूज नहीं कर सकते हो, ये टोटली फॉरेस्ट एरिया है, ये यहाँ पे एनिमल्स ही रहेंगे, तो दिस इज नेशनल पार्क. एंड व्हाट आर बायोस्फीयर रिजर्व्स? सीरीज ऑफ प्रोटेक्टेड एरियाज लिंक्ड थ्रू अ ग्लोबल नेटवर्क. वर्ल्ड वाइड क्या हो रहा है? कुछ ऐसे एरियाज होते हैं, ठीक है, वर्ल्ड वाइड जैसे एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई है, वहां पे बोला जाता है कि ये कुछ एरियाज हैं, आप इनको छेड़ नहीं सकते हो, ठीक है, आपको उनको क्या है, यहाँ पे आप डिफॉरेस्टेशन वगैरह नहीं कर सकते हो, यहाँ के एनिमल्स को आप टच नहीं कर सकते हो या फिर मार नहीं सकते हो. तो ऐसे एरियाज को प्रोटेक्ट करने के लिए ग्लोबल नेटवर्क है, वर्ल्ड वाइड एक नेटवर्क है, जिससे कि हमारा जो कंजर्वेशन और डेवलपमेंट दोनों का जो एक रिलेशनशिप है, बैलेंस रिलेशनशिप बन के रहे. Okay, so now one more last topic under this chapter, cites the Convention on International Trade in Endangered Species of Wild Fauna and Flora. ठीक है, cites full form क्या है, learn कर लेना अच्छे से. Convention on International Trade in Endangered, जितने भी endangered species हैं fauna के या flora के, उनको उनके बीच में एक convention जो है, एक organization बनाई गई है, जिसको short में CITES बोलते हैं. ठीक है, ये एक international agreement है, different different countries के बीच में एक agreement किया गया है, ठीक है, कि हम ये अग्रीमेंट करते हैं. इनका मेन एम क्या है? टू एंश्योर दैट इंटरनेशनल ट्रेड्स इन स्पेसिमेंस ऑफ वाइल्ड मेंस एंड प्लांट्स डज नॉट थ्रेटन देयर सर्वाइवल. कि अगर हम कि इंटरनेशनली किसी भी वाइल्ड एनिमल को या वाइल्ड एनिमल या प्लांट्स की स्पीसीज को हम ट्रेड करते हैं, तो हम उनकी सर्वाइवल को थ्रेट नहीं करेंगे, ठीक है, हम डराएंगे नहीं, ठीक है, वहां की लुप्त नहीं कर देंगे, एक्सटिंक्ट नहीं कर देंगे. So roughly 5,000 species of animals and 28,000 species of plants are protected under the CITES. 5,000 species or animals, species of animals or 28,000 species of plants को protect किया गया है. कुछ examples क्या हैं आपके? Bears, dolphins, cacti, corals, orchids and aloes. These are like some of the examples of the species of animals and plants. Okay, species of animals पे जो CITES के अंदर क्या किया गया है, उनको प्रोटेक्शन मिली हुई है. ठीक है, सो क्लास दिस इज ऑल अबाउट दिस चैप्टर. गो थ्रू दिस चैप्टर, रीड दिस चैप्टर वेरी केयरफुली, वेरी प्रॉपरली, एंड इफ यू फेस एनी प्रॉब्लम डू लेट मी नो. ओके, फ्रॉम टुमारो ऑनवर्ड्स वी विल रिवाइज आवर सिलेबस फॉर मिड टर्म. ओके, बाय बाय, टेक केयर.